बच्चों, आप लोग कैसे हो? हम तो मस्त हैं, स्वस्थ हैं। आप लोग भी मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, ठीक है। तो बच्चों, आप लोगों को मैं प्यारी घड़ी लाई हूँ, मेरी प्यारी घड़ी, ठीक है। बच्चों, इस पोयम का नाम है मेरी प्यारी घड़ी, ठीक है। तो बच्चों, आप लोग अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है, कि आप लोगों को ये रिवीजन हो जाए, ठीक है ना। चलिए बच्चों, हम लोग स्टार्ट करते हैं। टिक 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 करती हूँ, ठीक है बच्चों। सबका दिन में हरती हूँ, चाहे राजा हो यह भिखारी, ठीक है बच्चों। लगती हूँ मैं सभी के प्यारे, ठीक है बच्चों। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करते रहिए, ठीक है। तो आप लोग मैं ऐसे वीडियो लाती रहूंगी। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।